तो मुझे आज काफ़ी सर्दी ज़ुकाम लगा हुआ है। एक्चुअली कल से सर्दी लगी हुई है मुझे। आप लोग बोलेंगे कि योगा टीचर है, इसको कैसा सर्दी लग सकती है, कफ़ एंड कोल्ड लग सकता है। तो मैं भी इंसान हूँ, हो जाता है, कोई बात नहीं। पर मुझे जब भी ऐसा होता है, मैं क्या करता हूँ, अगर बहुत ज़्यादा सर्दी लगी हुई है तो मैं फिर सारा दिन में कभी भी टाइम मिलता है, सारा दिन ही मैं कपालभाति करता रहता हूँ। तो कपालभाति कैसे करते हैं, जस्ट एक हाथ पेट पे रखना है और उसका फिर श्वास को छोड़ना है। देखिए तो सामान्य रूप से सांस लेना है और सांस छोड़ना है, ज़ोर से सांस छोड़ना है। इसका मैं, अगर आप चाहें तो मैं और एक डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा